एक जंगल में नन्ही सी चिड़िया रहती थी। एक दिन उसे जमीन पर चमकता हुआ दाना मिला। चिड़िया खुश होकर उसे खाने ही वाली थी, तभी एक बूढ़ा कछुआ बोला, बेटी, पहले देख लो। चिड़िया ने ध्यान से देखा, दाना कांटों में फंसा था। अगर वह झपटती तो घायल हो जाती। चिड़िया ने समझदारी से कांटे हटाए और फिर दाना खाया। उस दिन चिड़िया ने सीखा, जल्दबाजी नुकसान देती है, समझदारी जीत दिलाती है।